अब मैं नहीं कहता कि मेंस डे सेलिब्रेट करो करो नहीं करो, मनाओ मनाओ नहीं मनाओ वाली बात है, पर एक ही हर शख्स को अपनी तरह से अपनी बात कहने का और उसे महसूस करने का हक है। तो जो मुझे इस पूरे कॉन्सेप्ट के बारे में लगा वो मैंने ऐसे कुछ चंद अपने अल्फाजों में कहा है। आप लोगों को पसंद आए तो बहुत बहुत शुक्रिया, नहीं आए तो फिर क्या ही कर सकते हैं, अब तो यही लिखा है, ठीक है। तो कहा है कि सब संभाल लेता हूँ, भाई की लड़ाई हो या दोस्त के पछड़े, गर्लफ्रेंड का एक्स हो या उसके घर के बाहर नुक्कड़ पर खड़े, सब संभाल लेते हैं। हाथों का प्लास्टर हो या छिले हुए घुटने, गिरे हो बाइक से या खड़े हो टीचर से पिटने, अब बहन तो विदाई पे रो लेगी पर हम नहीं रोएंगे, चार दिन की रोड ट्रिप है पर हम व्हील पे नहीं सोएंगे, एक छोटा सा किस्सा भी हो जाए तो उसे बड़ा चढ़ा के सुनाएंगे, पर जब दिल टूटेगा ना तो अपने दोस्तों को भी नहीं बताएंगे, क्योंकि सब संभाल लेते हैं। क्या है ना कि दारू की कैपेसिटी से हमारी औकात नापी जाती है, पर सबको घर छोड़ने की जिम्मेदारी भी हमारे हिस्से ही आती है। किसी फिल्म की सैड एंडिंग हो या बेस्ट फ्रेंड का फॉरेन जाने वाला फेयरवेल, सॉफ्ट नहीं होते, अगर गुस्सा होता तो आज अभी, पर प्यार जताने वाला सब कुछ कल। क्या है ना कि क्योंकि माचो इतने हैं, पर सेंसिटिव टॉपिक पे थोड़े गड़बड़ हो जाते हैं यार, अपन लोग तो मम्मी को हक करने में भी ऑकवर्ड हो जाते हैं। घर की फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो या किसी की तबीयत खराब, पापा की सोशल स्टैंडिंग हो या सेफ्टी सिक्योरिटी का सवाल, सब संभाल लेते हैं। हम वो हैं जो फुटपाथ पर बाहर की तरफ चलते हैं, साया बनते हैं परिवार और धूप में खुद पर, कभी हमारी भी मर्दानगी का पर्दा हटाकर देखना, कभी थामना हमारा भी हाथ, कैसे हो तुम पूछना, क्योंकि यार हमारी भी सख्त शक्लों के पीछे एक मासूम सा बच्चा है जी, जिसकी ख्वाहिशें घर गाड़ी आसमान नहीं अपनापन सच्चा है जी। हमें भी डर लगता है, अकेले अंधेरे कमरों में हम भी नहीं सो सकते, और सच कहूं तो झूठे हैं वो लोग जो कहते हैं कि आदमी रो नहीं सकते। बाकी हाँ, इसके अलावा सब संभाल लेते हैं, भाई की लड़ाई हो, दोस्त के पछड़े, गर्लफ्रेंड का एक्स या उसके घर के बाहर नुक्कड़ पर खड़े होकर, सब संभाल लेते हैं। That's it. शुक्रिया, शब्बा खैर, ख्याल रखें आप, बताइएगा कैसा लगा, कमेंट करके। मजाक में रो रहे, मुझे भी पता है ये तो कोई गंदा बच्चा रो रहा है भाई, आप तो मजाक में रोते हैं ना, पक्का मजाक में रो रहे थे।